बैकग्राउंड। नमस्कार, आप देख रहे हैं लाइव सिटीज। मैं हूं आपके साथ मधु। बिहार के इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है औरंगाबाद जिले से, जहां के इंडियन बैंक में सिक्योरिटी गार्ड से मिसफायरिंग हो जाती है और पास में ही मौजूद रिकवरी एजेंट की मौके पर ही मौत हो जाती है। आपको बता दें कि इस खबर के बाद बैंक में अफरा तफरी मच गया। पहले आपको बताते हैं कि ये पूरा मामला क्या है। देखिए, औरंगाबाद जिले के मदनपुर थाना क्षेत्र स्थित उंचौली गांव के इंडियन बैंक शाखा में शुक्रवार की सुबह एक दर्दनाक हादसा हो गया। बैंक में ड्यूटी के दौरान सिक्योरिटी गार्ड की 2 नाली बंदूक से अचानक गोली चल जाने से रिकवरी एजेंट की मौके पर ही मौत हो गई। घटना के बाद बैंक परिसर में अफरा तफरी मच गई और कर्मचारियों सहित ग्राहकों में भी दहशत फैल गई। मृतक की पहचान मदनपुर थाना क्षेत्र के माधव खाप गांव निवासी राजेंद्र पासवान के रूप में की गई है। बताया जा रहा है कि वो बैंक में रिकवरी एजेंट के रूप में कार्यरत थे। घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार शुक्रवार की सुबह बैंक खुलने के बाद सिक्योरिटी गार्ड अभय कुमार सिंह अपनी 2 नाली की सफाई कर रहा था। इस दौरान अचानक बंदूक से मिसफायर हो गया और गोली पास में मौजूद राजेंद्र पासवान के पेट में जा लगी। गोली लगते ही बैंक परिसर में चीख पुकार मच गई। आनन फानन में बैंक के असिस्टेंट मैनेजर बिहारी प्रसाद समेत अन्य कर्मियों ने जिंदा समझकर राजेंद्र पासवान को इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मदनपुर पहुंचाया। हालांकि ड्यूटी पर मौजूद चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर संजय कुमार ने बताया कि बाद में उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। हम पहले आपको सुनवाते हैं कि बैंक के असिस्टेंट मैनेजर का इस पूरे मामले पर क्या कुछ कहना है। हम लोग तो काम कर रहे थे, पीछे रूम में गार्ड और ये रिकवरी एजेंट सब बैठे हुए थे। तो उन्होंने कहा कि बंदूक ऐसे उठाए तो साफ उठ करके में वो डिस्फायर हो गया और गोली लगा से लगता है कि इनके ऐसे पेट के पास ऐसे निकल गया पोखर करके। हम लोग समझे क्या चीज़ फटा, हम लोग को चार्जर उधर लगा रहता है, हम लोग चार्जर तो ब्लॉक नहीं किया। तो हम लोग दौड़े गए तो हुक कर रहे हैं। अच्छा, फिर सूचना मदनपुर थाना को दिया। क्या नाम हुआ आपका? मेरा नाम श्याम बिहारी प्रसाद, असिस्टेंट मैनेजर बैंक ऑफ इंडियन बैंक उंचौली। धन्यवाद। तो आपने बैंक के असिस्टेंट मैनेजर को सुना है। उन्होंने बताया कि बैंक में सुबह सब कुछ सामान्य चल रहा था। जैसे ही उन्हें दूसरे रूम से एक आवाज आई तो उन्हें लगा कि कोई चार्जर या फिर कोई छोटा डिवाइस ब्लास्ट हुआ है, लेकिन जब उन्होंने जाकर देखा तो उनकी आंखें फटी रह गई और रिकवरी एजेंट को गोली लगी हुई थी। आपको बता दें कि इधर घटना की सूचना मिलते ही मदनपुर थानाध्यक्ष राजेश कुमार पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे और मैनेजर संजीत कुमार निराला तथा सिक्योरिटी गार्ड से पूछताछ कर मामले की जानकारी ली। थानाध्यक्ष ने बताया कि घटना की गंभीरता से जांच की जा रही है और सभी बिंदुओं पर छानबीन की जा रही है। वहीं बैंक मैनेजर संजीत कुमार निराला ने बताया कि सिक्योरिटी गार्ड पानी पीने के बाद जैसे ही बंदूक उठाया उसी दौरान अचानक गोली चल गई और पास में खड़े रिकवरी एजेंट को जा लगी गोली। प्रारंभिक तौर पर घटना को मिसफायर माना जा रहा था। इस हादसे के बाद मृतक के परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। स्थानीय लोगों ने बैंक में सुरक्षा मानकों की जांच तथा लापरवाही बरतने वालों पर कार्रवाई की मांग की है। वैसे घटना के कारणों की अन्य तरह की भी चर्चा है। पुलिस तमाम बिंदुओं को खंगाल रही है कि आखिर सच में क्या हुआ था और क्या सच में ये एक मिसफायरिंग थी या फिर कुछ और। तो इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। और भी खबरों के लिए जुड़े रहिए लाइव सिटीज के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।